दोस्तों, मर्द ज्यादा खराटे लेते हैं या औरत, तो इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, ये हकीकत शायद हर शख्स के लिए हैरानकुन नहीं होगी, लेकिन जिसने ऊंची आवाज में खराटे लेने वाले आदमी के साथ रात गुजारी होगी उनको इसके बारे में पता होगा। दोस्तों, खराटे ये आपके नाक और मुंह से आता है। पेट में जिस्म की चर्बी की वजह से आमतौर पर मर्दों में ज्यादा आम है। दोस्तों, अमेरिकन अकेडमी ऑफ सेल्फ मेडिसिन ने रिपोर्ट किया है कि दुनिया में तकरीबन 40% मर्द खराटे लेने की आदी होती है, जबकि सिर्फ 24% खवातीन खराटे लेने की आदी होती है। तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। मज़ीद इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें।